सर्दी आने से पहले बच्चों के लिए हिफाजती तौर पे जो रेमेडीज मैं आपको बता रही हूँ वो बड़ी मुफीद है। कोई तूफान आने से पहले बंद बांध लें, ये उसके मुतल्लिक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। हैस्पाक चैनल में आपको खुशामदीद। व्यूअर्स, आज जो मैं रेमेडी लेके आई हूँ वो बच्चों के मुतालिक है। वो माएँ जो कि सर्दी की वजह से बहुत परेशान हैं कि सर्दियाँ आ रही हैं, ऐसा क्या करें कि हमारे बच्चे ठंड से महफूज रहें। और बच्चों को जो बलगम, बिल्कुल अभी सर्दियाँ शुरू नहीं होती तो बच्चों की नोज़ बहनी शुरू हो जाती है, खांसी स्टार्ट हो जाती है, ये उसके मुतालिक है। ये कहते हैं कि कोई तकलीफ़ आने से पहले या कोई तूफ़ान आने से पहले बंद बांध लें, ये उसके मुतालिक है। सर्दी आने से पहले बच्चों के लिए हिफाजती तौर पे जो रेमेडीज मैं आपको बता रही हूँ वो बड़ी मुफीद है। उसमें क्या इस्तेमाल होना है, उसमें शहद इस्तेमाल होना है। यह आपने लेना है 250 ग्राम। उसमें आपने ये 50 ml लेना है आपने जैतून का तेल पीने वाला, ठीक है। 250 ग्राम में 50 ग्राम आपने जैतून का तेल लेना है पीने वाला। उसके साथ आपने 50 ग्राम लेनी है किस्ते शीरी। ये जो किस्ते शीरी है ये एक नरम लकड़ी होती है और इसको ये आसानी से, ये इस तरह की होती है, ये आसानी से आपको और किसी भी पंस्टार स्टोर से मिल जाएगी। इसको अच्छी तरह साफ़ करके आपने इसको पहले कूट लेना है। कूटने के बाद आप अपने जिसमें आप पीसते हैं मसाले वगैरह, उसमें आप आराम से, जब इसके पीसेस हो जाएंगे ये आराम से पिस जाएगी। उसके बाद आपने इसको छान लेना है। छानने के बाद आपने इसका जो पाउडर है वो पाउडर इस शहद को निकाल लेना है बॉटल से। निकालने के बाद आपने इसमें 50 ग्राम जैतून का पीने वाला तेल डालना है और उसके साथ आपने ये 50 ग्राम जो छानने के बाद जो पाउडर बच जाएगा वो पाउडर आपने इसमें शामिल कर देना है। और इसको इतना फेंटना है, इतना मिक्स करना है कि इसमें ऑयल शहद में और ये किस्से शीरी अच्छी तरह मिक्स हो जाए। मिक्स होने के बाद इसको तैयार करके आपने दोबारा बोतल में डाल देना है। छोटे बच्चों के लिए, जो बहुत छोटे बच्चे हैं उनके लिए ½ टीस्पून से भी कम दिन में 2-4 दफ़ा बच्चे को चटा दें। और जो बड़े बच्चे हैं 2 साल के, 3 साल के, उन बच्चों को आप ½ टीस्पून दे सकते हैं। उससे बड़े बच्चों को भी आप ½ टीस्पून से ज़्यादा दे सकते हैं। ये इतनी ज़बरदस्त रेमेडी है, इतना ज़बरदस्त ये नुस्खा है कि जब ये बच्चों को आप इस्तेमाल कराएंगे पूरी सर्दियाँ, बच्चे आपके तंदुरुस्त रहेंगे। जो उनका एकदम सर्दी के स्टार्ट में ही, शुरू में ही बच्चों की जो नाक बहना शुरू हो जाती है, बच्चों को खांसी शुरू हो जाती है, इंशाल्लाह इस नुस्खे से आपके बच्चे पूरी सर्दियां सुकून में रहेंगे। ना सिर्फ आप सुकून में रहेंगे, आपके बच्चे भी सुकून में रहेंगे और इस बीमारी से दूर रहेंगे जो कि सर्दियां आने से पहले ही बच्चों को शुरू हो जाती हैं। इसको इस्तेमाल ज़रूर करें। जैसे मैंने आपको बताया, जो मिकदार मैंने आपको बताई है ये आपने इस्तेमाल करनी है और इसको बना के बच्चों को पूरी सर्दियां जो हैं आपने इस्तेमाल करवाना है। इंशाल्लाह मैं फिर मुफीद और अच्छी रेमेडी के साथ हाज़िर होंगी, क्योंकि ये तमाम सर्दियां जो हैं मैं आपको अच्छी से अच्छी, नई से नई मुफीद वीडियो आपके लिए लेके आऊँगी। मेरी वीडियोज़ को ज़रूर देखा करें और उसको शेयर किया करें, क्योंकि मैं सारी सर्दियों में इंशाल्लाह अच्छी से अच्छी वीडियो आपके लिए लेके आऊँगी। मुझे दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।